To tackle anything in life, how you approach it plays a very important role. At the age of 12, I was selected for Rashtriya Indian Military College, Dehradun, and practically at that age, I had secured a job. But after 6 months, I was diagnosed of advanced stage of thyroid cancer. Okay. And everything changed completely. Mm-hmm. And a series of struggles started. Mm-hmm. I got into good colleges which I couldn't join. Mm-hmm. I planned for higher studies abroad, but again it got scrapped. Mm-hmm. Then I had a decent job, but again it was outside my place, couldn't join. So in short, mere paas itne sare chances the ki I could say ki yaar yaar kya hai, I have got such a life ki bhai bas pareshan hoke baith jao ki yaar main kuch bhi plan karta hu and nothing is coming off. I plan for this, kuch na kuch ho raha hai, everything is getting stopped. Uh-huh. But the thing is, coming from an army background, mm-hmm. my father from the very start, he had inculcated a fighting spirit mm-hmm. in me. Plus he was an inspiration for me because he had come from a background where he had struggled and he had become an army officer. Yes. Also during my hospitalization period, I met many army officers. So unka attitude was like ki it doesn't matter what has happened. Theek hai ye cheez hui hai, but it was very clear ki ladna hai. Jaise ladai mein ja rahe ho to ladna hai, that fighting spirit was always there. Always larger than life. Yes, so wahi cheez hai ki then that is what then I imbibed dheere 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 ki okay haan, then I started seeing life in that way. So that is why matlab usse main cheeze solve kar paya, matlab plan out kar paya, and that is what I brought in into my preparation because this is again a part of life. Right. Wahan pe you are doing that, ye bhi exam ek part of life hai, you are spending 2-3 years or for a more important exam or yeah, at least a year you are giving it. Right. So that was a major part jiski wajah se I could get such a good job. Right. So hospital jahan jaake log depress ho jate hain, you found something beautiful out there, something which helped you fight not only professionally but also personally. Haan, so because jo background matlab jo atmosphere hai, you know, haan. In the army it's like that only. Right. अभी भी मैं मिलता हूँ लोगों से तो उनका वही रहता है कि मतलब बिल्कुल जोश में ही रहते हैं कि भाई कर देंगे, कुछ नहीं होता, हरा देंगे टाइप ना वो. No matter what the situation, they're always ready to go and fight. Yes. That's actually amazing. Like it's and ऐसा नहीं है कि ये बचपन से तुम्हारे साथ है. You have imbibed it over the years. हाँ मतलब धीरे धीरे. Otherwise तो at normal childhood, normally सब कुछ चल रहा है. थोड़ी बहुत चीजें army का discipline and everything that was there. बट ये चीज तो बाकी मतलब व्हेन यू फेस एन एडवर्सिटी फिर वो धीरे धीरे ये चीजें आती है ना. yes, तो मे बी क्या पता कभी रहा होगा कुछ अंदर या धीरे धीरे बट धीरे धीरे वो इट बिकेम अ पार्ट ऑफ यू एंड इट्स मोर लाइक यू मीट सो मेनी पीपल ना. अलग अलग लोग मिल रहे हैं, दे हैव फेस सच अ सिचुएशन. एंड मेरे साथ क्या था, मैं छोटा था. हाँ. तो उनको भी था कि यार इसको थोड़ा मोटिवेट करो और वो करो. हाँ इसको थोड़ा चार्ज अप करके. Nice, so, nice. That helped a lot. That's an amazing story. In fact, very inspirational for everybody. Hi guys, welcome to my channel. My name is Anuj Jindal. और आज जो ये series है where I'm going to talk with rank 11 of RBI Grade B 2018 is very special for me. And there are two specific reasons कि ये इतना ज़्यादा special है. Number one, he's from the same school that I am from. Both of us studied in Rashtriya Indian Military College, Dehradun. Immediately after he joined, he had to leave, I think, yeah, after six months. So I did not know about him because hum logo ko chance nahi mila to know each other. He was my junior when I was there. And I did not know about him till recently. Jab maine iska biodata form dekha, when he came, when he sent me the biodata form for the interview, I was like, oh shit, he's from the same school. So I probably told him to give me a call, yeah. or I called him, I don't remember. But it was nostalgia and at the same time, the same spirit that you were talking about. So I was like, that camaraderie I could feel that I don't know him, but he's from the same school, same background. So I had to help him out. So it's liye bahut special hai. And secondly, even I didn't know this, I did not check my records and he's a scholarship student. So bahut special hai wo cheez ki bahut sare log, I would like to say this. बहुत सारे लोग फेक अकाउंट भेजते हैं हमको और बोलते हैं कि हमको स्कॉलरशिप चाहिए बिकॉज वी आर फाइनेंशियली वीक. तो हम लोगों को थोड़ा लगता है कि स्कॉलरशिप दें या ना दें, बट एट द सेम टाइम लॉट ऑफ स्टूडेंट्स डू गेट थ्रू स्कॉलरशिप्स. तो उससे एनकरेजमेंट मिलता है कि नहीं, वी शुड हेल्प मोर स्टूडेंट्स. जहाँ 10
लोग सेलेक्ट नहीं हो रहे या हो रहे हैं who don't deserve that scholarship, अगर एक निकल जाता है that I think does the job, trade off होता है वो. So I think these are the two reasons that it's a very special moment and a very special interview for me. तो अभिषेक ने बताया आपने challenges के बारे में, but I would like to specifically ask him कि जब prepare कर रहे थे what were the challenges you faced at that time, both personal and based on the course. Main challenge was ki coming from an engineering background. RBI is completely different. Finance management ka ek paper hota hai. Wo matlab aisa hai ki alag hi hai, kabhi padha nahi hai. Right. Even in my UPSC preparation, we do basic of economics. Jo sari cheez hai, ye bilkul it was different. And then I came to know ki bhai yahan pe people are coming from MBA, IIMs wagera ke hain, CFA, CAs kar rahe hain. Right. तो मतलब उनके साथ कंपटीशन एंड सीट्स आर वेरी लिमिटेड 100 ऑड सीट्स उसमें भी इफ यू कट डाउन इन डिफरेंट कैटेगरीज तो इट्स अराउंड 50% फॉर सम 70% फॉर सम तो वो कुल मिला के इट्स 60-70 सीट्स इन द होल कंट्री यस तो वो एक डाउट आता है कि उनके साथ कम्पीट हो पाएगा कि नहीं बट देन वो चीज़ थी कि अब पहले देख तो लें मतलब पेपर में क्या ये तो सिर्फ डर है तो ये था बट देन फिर उसके बाद मैंने क्या किया आई जस्ट पिक्ड आउट द सिलेबस एंड प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स तो सिलेबस तो ठीक है थोड़ा डॉन्टिंग था अच्छा ये टर्म्स ये चीज़ें हैं उसमें भी फाइनेंस वाला पार्ट में कुछ चीज़ें हैं मुझे सिमिलर लगी टू इकोनॉमिक्स जो चीज़ें पढ़ी थी तो वो थोड़ा सा आया कि ओके हाँ ठीक है कुछ मैनेज हो जाएगा मैनेजमेंट वॉज न्यू बट देन जब क्वेश्चन देखे तो मतलब उसमें द क्वेश्चन वर लाइक कि इसका क्या है मतलब दे वर जस्ट आस्किंग द नेम ऑफ द पर्सन हु हैड गिवन अ थ्योरी या कुछ बेसिक उस पे डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं राइट तो फिर मुझे लगा कि मतलब ठीक है ये किया जा सकता है डूएबल है इट्स डूएबल ठीक है उनके पास एडवांटेज है उनको उनको नहीं पढ़ना पड़ेगा उतना ही है ना हमें पढ़ना पड़ेगा बट इट्स वेरी डूएबल इट्स नॉट लाइक कि बहुत ज्यादा है तो दो दो साल का एमबीए का मेहनत लगने वाली है इसमें राइट सो दैट वॉज वन थिंग that was a major challenge because it was a completely different field but you tackled it very well in a very organized manner I would say that was very important aur ek self doubt wala raha hoga because you were not working for a very long time jahan bhi job lagi wahan nahi kiya join for some or the other reason to kabhi aisa stress nahi raha ya fir doubt nahi hua ki yaar ye hoga ki nahi hoga nahi hua to kya karunga thoda to doubt aata hai ki matlab nahi hoga to kya बट उसमें भी वो था कि मतलब एक था स्टार्टिंग से ही कि सेल्फ कॉन्फिडेंस रखा हुआ था कि मतलब एक चीज होती है ना पहले से आप डर जाओ एग्जाम से कि यार ये होगा नहीं होगा तो जैसे बोलते हैं ना कि होगा नहीं होगा अगर ये डाउट आ गया तो 90% चांसेस है कि नहीं होगा नहीं होगा यू आर राइट नहीं होगा पहले मतलब ठीक है डॉन्टिंग टास्क है बट अपने ऊपर बिलीफ रखो देन ओनली ऐसा होता है ना कि अगर मुझे है कि मैं कर लूंगा देन यू फाइंड वेज करने के ठीक है कुछ लोगों के पास एडवांटेज है नहीं है जो भी डिफरेंस है बट अब पता ही करना है तो फिर आप करोगे वो डर फिर वो नहीं कि नहीं होगा नहीं होगा नहीं होगा तो फिर तो मतलब चांसेस कम ही है और ऐसा नहीं है कि पहली बार दिया और पहली बार ही हो गया पहले भी दिया था हाँ, नहीं हुआ वही सो यू आर ऑलवेज नॉट गोइंग टू हैव सक्सेस इन फर्स्ट इंस्टेंस एंड द थिंग इज कि ये जो एग्जाम्स वगैरह होते हैं ना यू हैव टू टेक इट एज अ लर्निंग एक्सपीरियंस राइट मतलब अगर नहीं हुआ ना यू आर कमिंग आउट एज अ बेटर पर्सन एवरी टाइम जो भी एग्जाम दे रहे हो Yes. You're learning something. तुम newspapers पढ़ रहे हो, articles पढ़ रहे हो, horizon बढ़ रहा है। मतलब ऐसा नहीं है ना कि मैं मतलब exam अगर गलती से fail हो गया, कुछ हुआ। ऐसा नहीं है कि मतलब back to square one। Yes. You're learning something, you're developing, थोड़ी personality बढ़ रही है। वो भी एक reason है। मतलब उस हिसाब से कोई चले, तो I think मतलब वो एक attitude रहेगा ना आदमी में, कि मैं कुछ तो I'll come better off इसके बाद। Then वो फिर हो जाता है, फिर वो doubt नहीं रहता। मतलब इसे वो बैठ के कि ये जॉब है जॉब है जॉब है मतलब जॉब के लिए करना है तो फिर शायद वो फिर वो मोटिवेशन चला जाए एक दो बार आपने किया मॉक में कम आ गया मार्क्स या कुछ वो फिर एक्सटर्नल हो गया मोटिवेशन एक्सटर्नल हो गया नौकरी के लिए करना है अभी ये इंटरनल है कि अपना इंप्रूवमेंट हो रहा है यू आर गेटिंग टू लर्न समथिंग न्यू एंड ऑफ द डे नौकरी तो चाहिए यस बट उसको लिंक करो ना लिंक दूसरी चीजों के साथ सो दैट वो जो फाइनल एम है वो तो मिल जाए यस मेक्स अ लॉट ऑफ सेंस आई थिंक इट्स अ ब्यूटीफुल फिलॉसफी प्रोबेबली आई वुड से टुवर्ड्स लाइफ So you also got selected in SBI recently. तो एक ही साल में दोनों exams निकल गए. Now there might be some obvious reasons, some not so obvious reasons of two successes in the same year. But वो reasons क्या क्या हैं वो I think I would like to know and the viewers would like to know कि एक साल में दोनों exam निकलने के पीछे क्या attitudinal और क्या strategy wise reasons हैं जिसकी वजह से वो दोनों success एक साथ आ गए.
सो मेन एक जो सिंपल रीजन है कि द सिलेबस इज ओवरलैपिंग. प्रीलिम्स एंड एसबीआई का ऐसा है कि प्रीलिम्स एंड मेंस ऑलमोस्ट सिमिलर है, उसमें वही लॉजिकल रीजनिंग मैथ्स और वही आना है. यस. तो उसमें एसबीआई में अलग से यू डोंट हैव टू स्टडी फाइनेंस एंड मैनेजमेंट और वो. यस. तो वो चीज एनीवेज यू आर प्रिपेयरिंग फॉर आरबीआई. प्लान था मेरा तो आरबीआई का था. एसबीआई मैंने दे दिया बिकॉज सिंस आई वॉज नॉट गिविंग एनी अदर एग्जाम दिस ईयर. तो मैंने सोचा कि दे दो. ऐसा थोड़ी है कि मतलब जैसे होता है लोगों का कि बहुत सारे एग्जाम्स क्यों देने. कि उसमें या तो उसमें अगर गलती से नहीं हुआ, मान लो उसके लिए ढंग से नहीं भी पढ़ा है, नहीं हुआ तो फिर कॉन्फिडेंस लो हो जाएगा. यस. बट कॉन्फिडेंस लो मतलब वो भी एक तरह से आपकी थिंकिंग है. मतलब इफ यू आर गोइंग इनटू एन एग्जाम थिंकिंग कि यार इट विल डिफाइन माय कॉन्फिडेंस लेवल या कुछ, कि इफ आई स्कोर गुड क्लियर हो गया तो बहुत अच्छी बात है, कम आएगा तो मतलब कॉन्फिडेंस नीचे हो जाएगा. इट्स नॉट लाइक दैट. मतलब यू हैव टू सी कि व्हाट यू वांट फ्रॉम दैट एग्जाम. इफ यू गिविंग क्लियर करने के एम से दे रहे हो ठीक है, बट वेन यू नो कि अगर मतलब आई एम सेइंग कि लेट्स से जिसने प्रिपरेशन नहीं की है और दे रहा है, तो आपका क्या है आउटकम, आप क्या चाहते हो. इफ यू वांट टू लर्न समथिंग कि क्या चल रहा है, क्या किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, व्हाट इज द डिफिकल्टी लेवल, जैसे लोग मॉक्स देते हैं तो दिस इज अ लाइव मॉक काइंड ऑफ अ थिंग, वो सारी चीज हो जाती है. तो वही एटीट्यूड है कि वो उससे डरना नहीं है कि एग्जाम ज्यादा देना है. एंड दोनों का क्लियर करने का वही था कि सेम था तो मेहनत तो हो ही रही थी. एंड ये उससे पहले ही था तो इट वॉज गोइंग टू हेल्प मी इन आरबीआई ऑल्सो. तो उस पर भी मैंने सोचा कि थोड़ा कर ही लेते हैं. And so, it might have helped you. पता नहीं पड़ता है, but it might have helped you in RBI exam also. Plus, ऐसा था कि more than this, when I got to go for interview on GD ना, तो उससे भी एक confidence आता है. Otherwise, you don't get that opportunity. Right. तो वहाँ पे जा रहे हो, there's a good panel. लोग हैं ढंग के आ रहे हैं, teachers और जो interview लेने वाला panel है, तो उनके साथ जो interaction होता है, वो I think that helped a lot. Yes. Exam का तो ठीक था कि मतलब I was confident. कि हो जाएगा किसी तरह से करके. एसबीआई का बहुत ज्यादा आइडिया नहीं था. द मेंस मतलब इट वाज मतलब अ शॉक फॉर मी कि इतना डिफिकल्ट होता है. बट फिर बाद में बाकियों से पता चला कि सब इतना ही करते हैं. मतलब जितना किया है कि ठीक ठाक है. तो वही मेन रीजन था कि दोनों निकल गए. तो मतलब वो जो भी एसबीआई में एग्जाम में तुम्हारे एक्सपीरियंसेस रहे, दे समहाउ हेल्प्ड, दे समहाउ हेल्प्ड. यस. राइट. तो वो एक्सपीरियंस इधर उधर कहीं ना कहीं काम आता है. सर हर चीज का एक्सपीरियंस कहीं ना हर चीज का. मतलब मेरे पास तो ऐसे एग्जांपल्स हैं जहां मैंने मतलब जैसे मैं फीफा गेम खेलता हूँ. उसमें यू हैव डिफरेंट टीम्स. राइट. अलग अलग मतलब अलग अलग क्लब्स हैं, अलग अलग ही है. तो उसमें यू गेट टू नो क्लब्स के नाम पता चल जाते हैं, प्लेयर्स के कौन सी कंट्री के किस टाइप के नाम होते हैं. तो ये जो जीके वगैरह में क्वेश्चन आते हैं ना, पर्सन इन न्यूज, जब पता ही नहीं है क्या नाम है, बट सरनेम से पता चल जाता है क्या है. राइट. I'll give you example. ऐसा एक क्वेश्चन कहीं आया था जब यूक्रेन वगैरह में बहुत प्रॉब्लम चल रही थी. तो वहाँ पे मतलब एक क्वेश्चन कहीं तो था, मतलब यूपीएससी के टाइम था या कहीं पे इन सम मॉक कि डोनेट्स्क इज अ प्लेस, इट इज इन विच कंट्री. ये तो मुझे पता नहीं था. बट फुटबॉल देखता हूँ, फीफा है, तो एक शाख्तार डोनेट्स्क करके क्लब है. दैट आई न्यू वॉज इन यूक्रेन. अब मुझे ये नहीं पता था कि डोनेट्स्क जगह का नाम है, बट दैट वॉज द ओनली लिंक आई हैड. तो उससे वो हो गया. तो कहीं ना कहीं प्ले कर, तो मतलब ऐसे आप मतलब जो भी करते हो कहीं ना कहीं आ ही जाता है. तो ये प्रेजेंस ऑफ माइंड वाली भी बात है. बहुत सारे लोग वो कनेक्टिंग पॉइंट्स क्रिएट कर पाते हैं, बहुत सारे लोग नहीं कर पाते हैं. बट आई थिंक वो एटीट्यूडनल डिफरेंस है कि आप हर चीज को एक लर्निंग एक्सपीरियंस की तरह ले रहे हो, तो वो काफी हेल्प कर रहा है. इधर नहीं तो दूसरी तरफ कहीं ना कहीं तो हेल्प कर रहा है वो. इट्स हेल्पिंग यू आउट समवेयर ऑर द अदर. आई थिंक दिस इज वन क्वेश्चन व्हिच अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स, लॉट ऑफ एस्पिरेंट्स वुड वांट टू नो कि पढ़ने के अलावा और क्या करते हो. डू यू प्ले समथिंग, डू यू डू समथिंग एल्स एज वेल, एंड इफ यस की टाइम कैसे निकालते हैं और जो प्रिपेयर कर रहे हैं वो किस तरह से टाइम निकालें. सो मतलब मेरे हिसाब से तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. मतलब सिर्फ पढ़ तो नहीं सकते पूरे टाइम. राइट. मतलब इफ़ यू आर जस्ट प्रिपेयरिंग फॉर एग्जाम्स, मतलब यू आर नॉट वर्किंग, तो ऐसा तो है नहीं कि तुम 24 घंटे पढ़ रहे हो. राइट. प्लस इट्स अ बर्डन. मतलब कंटिन्यूस पढ़ रहे हो एक तरह से मतलब प्रेशर है वो. राइट. पढ़ने का. राइट. यू नीड टू वेंट आउट. थोड़ा तो रिलैक्स होना बहुत जरूरी है. तो मेरा तो स्टार्टिंग से आई हैव बीन इनटू स्पोर्ट्स. तो मेरा तो था कि आई यूज टू प्ले फुटबॉल और मोस्टली बास्केटबॉल. पहले फुटबॉल खेलता था. फुटबॉल अभी कम हो गया है, बट बास्केटबॉल तो ऑलमोस्ट डेली. यस. दैट्स रियली नाइस. तो मतलब प्रिपरेशन के साथ साथ बिकॉज यू वर नॉट वर्किंग एल्सवेयर, यू मेड श्योर कि एक डेढ़ घंटा निकालना है टाइम अलग से.
for playing something or the other. Mind fresh hota hai. Honi chahiye na. लोग सोचते हैं कि हम इससे थक जाएंगे, वी विल कम बैक एंड स्लीप एंड वी विल वेस्ट. सर वो चीज़ जो थकने वाली है ना, दैट इज आई विल से कि इट्स फॉर 10 days मैक्स. हाँ, व्हेन यू गेट इनटू अ रूटीन, हाँ, उसके बाद चल जाता है. बहुत दिन से नहीं खेला है तो बॉडी दर्द होगी, राइट, बट वो 10 दिन से है ना ज्यादा सही है कि यू विल गेट इनटू अ रूटीन कि ठीक है, एक तुम्हारा टाइम सेट हो गया है कि फ्रॉम सो एंड सो टाइम तुमने खेलना है, यू हैव टू गिव, उसी हिसाब से तुम दूसरे रूटीन सेट करोगे. अदरवाइज पूरा दिन पड़ा हुआ है, पहले मतलब पूरा दिन पड़ा हुआ है, पढ़ने को उतना ही है, स्टार्टिंग हो रहा है दिन का, ठीक है नहीं मन हो रहा है, ठीक है बहुत टाइम है, पढ़ लेंगे बाद में पढ़ लेंगे, राइट, तो ऐसे ऐसे करके पता चले एंड ऑफ द डे कुछ पढ़ा ही नहीं. That happens a lot. वो यही बात हो गई ना कि टाइम कम है तो यू विल समहाउ फाइंड टाइम टू डू व्हाट यू वांट टू डू. टाइम ज्यादा है तो उसी में एक्सपैंड कर दोगे फिर अपनी प्रिपरेशन. बिकॉज देयर आर पीपल मतलब जॉब के साथ दे आर गिविंग द एग्जाम एंड क्लियरिंग इट, वो भी तो मैनेज कर रहे हैं ना टाइम. तो मतलब टाइम तो उतना ही चाहिए, टाइम तो उतना ही चाहिए, बट कैसे आप उस टाइम में क्या कर रहे हो, किस इंटेंसिटी से कर रहे हो, दैट मैटर्स अ लॉट. किस तरह से अपना टाइम ज्यादा यूटिलाइज कर रहे हो, क्या जो पढ़ रहे हो वो एक्चुअली यूजफुल है या नहीं है. आई थिंक ऑल दैट मैटर्स. आई सॉ योर मार्क्स एंड यू हैव गॉट हाईएस्ट इन ऑलमोस्ट हाईएस्ट इन इंग्लिश, 77 एंड 78 इज द हाईएस्ट, ऑलमोस्ट हाईएस्ट इन इंग्लिश. And last year also you got 80 in English, which is a very good score. Last year I think 85 was the highest, 85 or 86. So I think it's very important that you share with us because English is like a black hole. Nobody knows what's happening out there. Abhi because people there last year who got 80, they were in 60s this year. So abhi kisi ko samajh hi nahi aa raha ki what is the pattern, what are they looking for in the exam. It's almost logon ne they gave the exam in a similar way to last year. And they saw a decrease of almost 15 to 20 marks. Yes. तो वो पता नहीं है कि क्या है कि is it the number of words कि word limit में सिर्फ रुक जाओ. क्या क्या है, क्या चीज मांग रहे हैं. तो मेरा तो इस बार का ये अप्रोच था कि I stick to the word limit plus minus 10, 5. इस बार ऐसा हुआ था कि out of pressy and essay, one was almost dot. एक word का फर्क था. दूसरा I think 5 words का होगा. ठीक है. तो ये था और उसमें अप्रोच ऐसी थी कि इन माई ऐसे इट वॉज ऑन यू पी आई बेनिफिट्स वगैरह थे. ठीक है. तो उस पर ऐसे आया था. सो वॉट आई डिड वॉज कि ठीक है ऐसे आया है एंड देन ऐसे एग्जाम किसके लिए दे रहा हूँ, आर बी आई के लिए. आर बी आई इज अ बॉडी जो सारी पॉलिसीज बनाती है टेकिंग द व्यू पॉइंट ऑफ एवरी थिंग, मतलब पूरी इकोनॉमी में क्या हो रहा है, लोग गवर्नमेंट की स्कीम्स क्या होंगी, ये सारी चीज़ें हैं. देन तो उस हिसाब से देन आई थॉट कि इसको यू पी आई मतलब सिर्फ ऐसे यू पी आई एक ऐप या एज अ सिंगल प्लेटफॉर्म की जगह आई नीड टू ब्रिंग इन स्टेक होल्डर्स. कि यू पी आई के स्टेक होल्डर्स कौन है, नॉर्मल पीपल आम जनता है, देन देयर आर द बैंक्स जो आए हैं इस प्लेटफॉर्म पे, राइट, एंड द गवर्नमेंट, राइट. तो फिर उसमें मैंने कर दिया कि लोगों के लिए क्या बेनिफिट्स हो गए. इट्स ईजियर टू ट्रांसफर, इमरजेंसी केसेस होते हैं ठग से ट्रांसफर होता है. पहले तो कर ही नहीं सकते थे, बैंक बंद हो गया रात को, किसी को चाहिए दूर नहीं है, राइट, तो वो हो गया. देन पीपल सेव अ लॉट ऑफ टाइम ट्रैवलिंग वगैरह, तो विच यू कुड गिव टू अदर प्रोडक्टिव वेज, मतलब कंट्री भी डेवलप होगी ना. ये सब फालतू के टाइम कट हो जाएंगे, लंबी लाइन है, वो सारी चीजें हैं. देन फॉर द बैंक्स वो था कि दे कुड रिड्यूस द स्टाफ, स्पेशली इन अर्बन एरियाज वेयर पीपल आर एजुकेटेड. इतनी बड़ी बड़ी ब्रांचेज हैं, दे कुड क्लब, उनके पैसे कम हो सकते हैं. बिकॉज मेनी पीपल दे वुडंट वॉन्ट टू कम टू द ब्रांच वेन सच अ सर्विस इज अवेलेबल. ठीक है रूरल एरियाज में चाहिए बिकॉज पीपल डोंट नो अबाउट इट, आएंगे पूछेंगे क्या क्या है. तो वो हो गया. गवर्नमेंट के हिसाब से क्या चीजें थी, ट्रांजेक्शन डिजिटलाइज हो रहे हैं, तो डिजिटल इंडिया वाला एक एंगल था. देन इट इज कमिंग अंडर अ नेट, मतलब प्रॉपर चैनल के थ्रू आ रहा है, ब्लैक मनी वाला जो चीज है इज गेटिंग रिड्यूस्ड. तो ये सारा पूरा एंगल करके मैंने ये सारे बेनिफिट बता दिए थे. तो आई थिंक शायद अगर वो अगर उसमें अच्छे मार्क्स मिले, अभी ये भी नहीं पता ना कि किसमें अच्छे मार्क्स मिले. हाँ, दैट इज द थिंग, दैट इज ऑफ कोर्स ऑलवेज गोइंग टू बी देयर. बट दो साल कंसिस्टेंटली अच्छे हैं, मतलब कुछ ना कुछ जो तुम कर रहे हो वो दे आर लुकिंग फॉर सम पार्ट ऑफ आउट ऑफ इट. एंड दिस टाइम तो ऐसा हो गया था कि मोस्ट ऑफ द एसेज वर ऑन इकोनॉमिक एंगल्स. जैसे लास्ट टाइम तो मुझे ध्यान है आई रोट अ एसे ऑन न्यूक्लियर एनर्जी का था कुछ. तो उस पर लिख दिया था मैंने. तो वो तो ठीक है, थोड़ी बहुत चीजें पता थी एंड थोड़ा पढ़ा था यूपीएससी से रिलेटेड. यूपीएससी से रिलेटेड नहीं भी पढ़ा हो तो भी उस पर ना थोड़ा सा लिख सकते. एनीवेज इट्स 300 वर्ड्स. तो थोड़ा बहुत करके लिख दिया था, बट उसमें भी मैंने फिर सारे एंगल्स लेने की कोशिश की थी. तो आई थिंक जो डाइवर्सिटी है या डाइवर्सिटी
rather than going in depth in one direction, multiple dimensions दिखाओगे अगर. हाँ, because RBI is again a multi-dimensional body. हाँ. तो मेरे ख्याल मतलब मुझे ऐसा I felt कि they want an answer जो multi-dimensional हो. Because उनका हर चीज़ से related है, they're going into financial inclusion से related है, बाकी सारी चीज़ें हैं. हाँ. लोगों के हिसाब से भी है, technology के हिसाब से भी है. Government को भी handle करना है. Government को भी handle करना है. Right. तो that was the thing उसमें. प्रेसी में what I did was लास्ट टाइम तो मैंने प्रेसी ऐसे लिखी थी ऑलमोस्ट सिमिलर लाइंस में, बट अगेन जो उस साल और इस साल मैंने ये किया कि जैसे प्रेसी में होता है देयर आर नंबर ऑफ पैराग्राफ्स, उसमें कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, पैसेज वन इज सेइंग समथिंग, टू थ्री कंटिन्यूएशन में, राइट. तो नॉर्मली व्हाट पीपल डू इज कि अपने वर्ड्स में लिखते हैं, बट दे टेंड टू राइट द इन्फॉर्मेशन इन दैट ऑर्डर, वो कुछ करते नहीं. मैंने आई व्हाट आई डिड वाज कि वो जस्ट टाइप समझ लिया कि व्हाट द थिंग इज सेइंग एंड देन अपने वर्ड्स में पूरा लिखा. एंड उसमें मैंने ये नहीं देखा कि क्या वो चीज उस ऑर्डर में है कि नहीं. द मेन थिंग वाज एम आई कन्वेइंग द मैसेज, द सेम मैसेज एज सेम मैसेज. एंड उसमें भी कुछ चीजें होती, कुछ चीजें बहुत इररिलेवेंट होती है. व्हेन दे गिव एग्जांपल्स, मतलब एग्जांपल्स अगर बहुत कोई स्ट्रांग है तभी लिखो, बिकॉज़ एनीवेज यू आर कटिंग इट शॉर्ट. इफ इट इज मेकिंग अ वेरी ह्यूज इंपैक्ट तब वो एग्जांपल लिखो, अदरवाइज जो मेन मैसेज है दैट शुड बी कन्वेड. तो थीम सेम रखना है और सारी चीजें तुम चेंज कर सकते हो. एंड ट्राई टू राइट इट इन योर ओन वर्ड्स. इन योर ओन वर्ड्स वहां से सेंटेंसेस या वर्ड्स का वही है कि आप अपने से लिखो, वहीं से उठा लोगे तो मतलब क्या कर रहे हो आप, अपना दिमाग क्या लगा रहे हो एक तरह. बट आरसी में उल्टा चलेगा. आरसी में उल्टा चलेगा. आरसी में क्योंकि आरसी में क्या होता है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है, आपने उससे पढ़ के आपने क्या अंडरस्टैंड किया उसमें. मतलब मैंने जो चीज देखी है कि इफ यू ट्राई टू राइट समथिंग विच इट इज इम्प्लाइंग तो उसमें कभी भी मार्क्स कट जाते हैं. मतलब मेरा एक्सपीरियंस है ये. तो मैं उसमें ऐसे ही करता हूँ कि इफ इट इज आस्किंग समथिंग आई विल सी कि पैराग्राफ में कहाँ है, तो वहां से वो चीज आई विल राइट. आई विल जस्ट चेंज, मतलब कुछ सिनोनिम्स यूज कर लिए, थोड़ा पैराफ्रेजिंग कर लिए इधर उधर, एंड मोस्टली वही था. एंड एक दो लाइन थोड़ा सा ऊपर नीचे से जो समझ आ रहा है उससे, नथिंग आउट इम्प्लाई करने वाला कुछ भी नहीं. कुछ अपनी नॉलेज नहीं डाल रहे हो. अपनी नॉलेज उधर मैंने तो नहीं डाली. अपने सेंटेंसेस थोड़े से क्रिएट कर सकते हो बट अपनी नॉलेज नहीं. नॉलेज नहीं ऐसे अलग से, जैसे मुझे पता है कि कोई स्कीम के बारे में चल रहा है या कुछ है सोशल इशू उसके बारे में चीज पता है तो मतलब वो डालना नहीं. मैं तो नहीं डालता. मतलब दैट इज अ स्ट्रेटजी दैट वर्क, बिकॉज आरसी में वो एक दूसरी चीज देख रहे हैं और प्रेसी में बिल्कुल ऑपोजिट चीज. हां, बिकॉज फिर वो एक एंगल आ जाता है ना कि इंग्लिश का टेस्ट है. इंग्लिश में जैसे नॉर्मल 10th वगैरह में करते थे कि जो है कि पैसेज में से ढूंढ के बता दो लाइंस, उस टाइप का. तो वो मेरी थिंकिंग थी, मुझे पता नहीं था कि व्हाट दे आर लुकिंग फॉर, व्हाट आर दे लुकिंग फॉर बेसिकली. तो मैं बोला वो स्टिक करेंगे हम बेसिक से, थोड़ा सा अपना लिख सकते हैं बट मोस्टली पिक्ड अप फ्रॉम द पैसेज. क्योंकि आरसी में हमेशा से यही सिखाया है कि जब क्वेश्चन आता है जो जो पढ़ा है उसमें से निकाल के लिख देना है. और प्रेसी में हमेशा रेन एंड मार्टिन भी उठाएंगे, उसमें यही लिखा होगा राइट इट इन योर ओन वर्ड्स स्पेसिफिकली. तो वो अगर स्टिक करोगे उस पे बेसिक इंग्लिश रूल्स जो हैं तो हो सकता है कि यू आर गोइंग, यू माइट बी गोइंग इन द राइट डायरेक्शन. राइट, मेक सेंस. आई थिंक बहुत अच्छा है. तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द एस्पिरेंट्स एंड द इशू विद द क्वेश्चन इज दैट इट इन्वॉल्व्स अ लॉट ऑफ फियर फैक्टर. एंड द क्वेश्चन इज कि मॉक्स कितने इंपॉर्टेंट हैं बोथ फॉर फेज वन एंड फेज टू, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स स्टार्टिंग में नहीं देते, एंड में देते हैं जस्ट बिकॉज दे आर threatened या फिर उनको डर लगता है कि यार देंगे कम स्कोर आएगा, कॉन्फिडेंस विल गो डाउन. सो हाउ इम्पॉर्टेंट वर मॉक्स फॉर यू, हाउ डिड यू टेक देम और कब कब लिए वो मॉक्स, दैट आई थिंक द स्टूडेंट वुड लाइक टू नो. मॉक्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. वो स्ट्रैटेजी बहुत ही गलत है कि यू विल वेट कि प्रिपेयर हो जाए. कीप वेटिंग कि आई विल प्रिपेयर एंड देन गिव, दैट टाइम नेवर कम्स. यू आर ऑलवेज लेफ्ट आउट कि ओके आई हैव नॉट स्टडीड दिस, पहले ये कर लूँ ये कर लूँ. एंड में वही होता है कि एंड ऑफ द डे 10-15 डेज आर लेफ्ट और तुम्हारे पास 10 मॉक पड़े. यू गिव दोज मॉक्स एंड गलती से कम आ गए, सारा कॉन्फिडेंस गया, जो प्रिपरेशन थी वो सारी चीज. राइट. एंड मॉक्स का ये होता है कि द पीपल हु आर प्रिपेयरिंग मॉक्स, आपका हो गया चैनल ऑल बोर्ड विच आई डेड, दे आर इन दिस फील्ड फॉर क्वाइट सम टाइम. तो उनको पता है क्या चीज़ रेलेवेंट है क्या चीज़ नहीं है, स्पेशली इफ यू आर नॉट कमिंग फ्रॉम दिस फाइनेंस बैकग्राउंड और वो सारी चीजें. तो मेक यूज ऑफ इट. जब वो क्वेश्चंस इतने सारे दे रहे हैं तो देन सॉल्व करो, आप सॉल्व वो क्वेश्चंस करो, ट्राई करो. मैंने तो आई टुक इट एज अ स्टडी मटेरियल. ओके.
20-25 मॉक्स दिए थे सबके, प्रीलिम्स के में भी अराउंड 20 दिए थे, ईएसआई के 20 मॉक्स दिए थे, एफएम के 25 दिए थे, तो उसमें से 5-5-6-6 मॉक्स रखे थे कि फॉर टाइम मैनेजमेंट एंड जो भी स्ट्रेटेजाइज करना है मुझे कैसे क्या क्या करना है. द रेस्ट ऑफ द मॉक्स वर क्लिक एंड देन सबमिट, जीरो मार्क्स. ठीक है, जीरो मार्क्स आ गए. उसके बाद वो ऑप्शन आता है कि व्हेन यू आर लुकिंग फॉर द आंसर्स, एक आता है कि दे डोंट गिव यू द आंसर डायरेक्टली, क्लिक करो. सही है तो मतलब यू आर टेस्टिंग योर सेल्फ, एंड रॉन्ग है तो उसी टाइम यू गेट दैट फीडबैक. राइट, तो वो टाइम वेस्ट नहीं होता कि यू गिव टू आवर्स फॉर मॉक्स, फिर 3 hours रियलाइज करने में क्या मिस्टेक्स हैं वो सारी चीज. वो तो तुमने 5-6 मॉक्स जो दिए हैं उसमें यू गेट एन आइडिया, एंड वो रेडी भी हो जाते हो जो बैटल रेडी टाइप, एग्जाम रेडी. राइट, तो इसमें ये सारी चीजें हैं, ये जो है इसको यूज करो. तो मैं वही करता था. देन जैसे आपका अनुज जिंदल वाला था एंड ऑल अबाउट, तो उसमें वही किया था मैंने. जो जो आंसर्स नहीं आते थे वो भी वन करके बनाया मैंने एक नोटबुक में, जो उसके नहीं आए फर्स्ट टेस्ट के वो लिख लिए. ओके, अनुज जिंदल वन नहीं आता, जो जो चीजें नहीं लगी वो नोट कर ली. ओके, तो ऐसे करके ये मेरी तो ऑलमोस्ट एक नोटबुक बन गई थी, एंड वो थी काफी रेलिवेंट चीजों वाली नोटबुक, एंड थिंग्स विच आई डिडंट नो और वो सारी. तो वो काफी इंपॉर्टेंट था मेरे लिए एंड में. तो व्हेन आई गिव द फाइनल एग्जाम, पढ़ने के बाद भी जो चीजें नहीं आई वो वहां पर सारी इनकल्केट हो गई. सो यू आर रिवाइजिंग ट्वाइस एंड एट द सेम टाइम कवरिंग. एक तो मॉक्स का वही है कि रिवीजन हो जाता है, दैट इज वन मेजर फैक्टर. यू हैव स्टडीड समथिंग, करंट अफेयर्स पढ़ा है या इकोनॉमिक के कॉन्सेप्ट्स पढ़े हैं, कुछ है मॉक्स में आ जाता है, रिवाइज हो जाता है. right. एक बार ऑलरेडी पढ़ लिया, ये रिवीजन का भी काम करता है. एक तो मेरे लिए स्टडी मटेरियल का काम किया, एक इसने रिवीजन का काम किया. राइट, कि रिवाइज भी हो गई चीजें. तो ये दो हो गए. और फिर मॉक से तो वो स्ट्रेटेजी वाला तो है, टाइम मैनेजमेंट और वो सारी चीजें. वो फेज वन में इम्पोर्टेंट, फेज वन में इम्पोर्टेंट ज्यादा होता है. फेज टू में तो काफी टाइम रहता है. राइट राइट, तो उसके लिए आई थिंक 5-6-10 मॉक्स रखने चाहिए, स्पेशली इफ यू आर वीक. हाँ, तो वो तो प्रॉपर तो देने पड़ेंगे, उतने तो देने पड़ेंगे, देने पड़ेंगे. गेट एन आइडिया. बट जो बाकी सब मॉक्स हैं उसको मतलब इफ यू वांट टू गिव, बहुत टाइम है तुम एक साल से दे रहे हो तो यू कैन गिव. बट अगर टाइम कम है, से यू आर गिविंग इट इन अ टाइम फ्रेम ऑफ 2-3 मंथ्स, तो उसमें आई डोंट थिंक यू कैन गिव 20-20 मॉक्स. कि 2 घंटा मॉक दो फिर 3 घंटा एनालाइज करने बैठो. और एक और ये चीज भी इंपॉर्टेंट है कि एनालाइज योर मॉक्स. राइट राइट, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. यस, बिकॉज वो रेलेवेंट चीज है एंड यू डोंट नो दैट. तो वो तो पता होना चाहिए ना क्या है क्या नहीं है. इवन इफ यू आर स्कोरिंग लेट्स से 60 मतलब 70-80 भी आ रहे 100 में से, बट जो 20-30 नहीं आ रहे वो नोट करो. राइट, खुश मत हो जाओ, अरे यार बहुत है, रैंक वन आ गई. हां, आई थिंक दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मॉक्स देते हैं वो सेकंड पार्ट नहीं करते एनालिसिस, जो फर्स्ट पार्ट नहीं करते मॉक्स नहीं दे रहे हैं वो एनालिसिस भी मिस आउट कर रहे हैं. राइट, तो दोनों चीजें साथ में चल रही हैं मॉक्स के थ्रू, और रिवीजन तो हो ही रहा है साथ में. सो आई थिंक दैट्स अ लॉट ऑफ इम्पोर्टेंस शुड बी गिवन टू मॉक्स. अच्छा, एक और क्वेश्चन है मेरा. यू स्पेसिफिकली मेंशनड सम एग्जांपल्स एंड टोल्ड मी कि जो क्वेश्चंस तुम्हें नहीं आते थे स्पेशली इन ईएसआई एंड फाइनेंस, उनको कैसे टैकल किया. बिकॉज नो मैटर हाउ मच यू प्रिपेयर, देयर विल ऑलवेज बी क्वेश्चंस जो नहीं आएंगे तुमको, तो उनको कैसे आंसर करना है. देयर हैज टू बी सम वे ऑफ डेवलपिंग योर माइंड कि उनको मैं आंसर कर पाऊं. सो मेरा मेन था कि व्हेन आई वाज गिवन दिस एग्जाम आई वाज वेरी क्लियर कि स्ट्रेटजी क्या है टू मैक्सिमाइज द स्कोर. स्कोर मैक्सिमाइज करना है, वो कैसे हो सकता है. एक हो सकता है तुम पढ़ लो, जितना पढ़ लो कुछ तो कर लो. राइट, मैक्सिमम सब कुछ पढ़ लिया. बट ये देखा गया है कि सब कुछ पढ़ लिया जो भी चीजें हैं, तो स्टिल यू विल एंड अप हैविंग 10 क्वेश्चन, मतलब 10-15% जो नहीं पता होंगे. तो उसका क्या, उसको फिर छोड़ देंगे. क्या करेंगे. तो माई स्ट्रैटेजी वॉज कि उसको भी क्यों छोड़ना है. उसके लिए भी यू हैव टू डेवलप समथिंग कि किसी तरह से तो अटेम्प्ट कर पाऊंगा. राइट, तो वॉट आई डिड वॉज कि दिस वॉज फर्स्ट आई स्टार्टेड इन माई यूपीएससी प्रिपरेशन. जब मैं मॉक्स देता था तो उसमें ऐसा करता था कि आई यूज़ टू टेक दैट 100 क्वेश्चंस होते थे. आई विल मेक कॉलम्स व्हाइल आई एम आंसरिंग कि ओके दिस इज 100% आई नो. इसमें से दिस वॉज अ क्वेश्चन जिसमें से आई कुड एलिमिनेट 2 ऑप्शंस. इसमें से एक ही ऑप्शन एलिमिनेट किया. एंड एक है कि आई हैव अ हंच, मतलब वो उसमें ऑप्शन एलिमिनेट नहीं कर पाया बट आई हैव अ फीलिंग. और एक है कि प्योर तुक्का. देन आई यूज टू सॉल्व पूरे के पूरे 100 अटेम्प्ट ऑल द 100 मार्क्स. एंड देन दोज बाइफर्केशंस व्हिच आई मेड, उसमें देखता था मेरा क्या है. इफ आई हैड डन ओनली व्हाट आई न्यू 100%, वो मेरे मार्क्स कितने थे. एंड उसके बाद एक एक सेक्शन ऐड करो उसको कि अब वो नेगेटिव में है कि पॉजिटिव में है. तो मतलब
you're scoring. Right. मतलब वो चीज सही है, चल रही है. You have that understanding, वो चीज है, तुम कर पा रहे हो. तो ऐसे करके यू डेवलप. तो वो धीरे धीरे आती, वो मतलब एक तरह से एज यू कीप ऑन प्रिपेयरिंग योर नॉलेज बेस इंक्रीजेस. तुम्हें चीजें याद नहीं आएंगी मे बी, बट दिस एग्जाम इज ऑफ रिकॉग्नाइजिंग देन रिकॉलिंग बेसिकली. ऑप्शन तो वहीं पे, आंसर उन्हीं ऑप्शंस में से राइट, कहीं ना कहीं पढ़ा होगा, बैक ऑफ द माइंड होगा. वैसे कोई पूछ लेगी ओके सो एंड सो स्कीम, टेल मी व्हाट आर द 5 पॉइंट्स, नहीं पता, ब्लैंक हो गए. बट ये ऑप्शंस दे दिए, अरे हाँ ये ओके दिस पॉइंट वाज देयर, ये इसका है, यू कैन रिकॉग्नाइज. तो वो यू आल्सो गिव मी एन एग्जांपल इफ यू कैन शेयर इट अगेन. आई थिंक इट वाज वेरी हां लाइक दिस ईयर देयर वाज वन क्वेश्चन इन ईएसआई. इतना रैंडम क्वेश्चन था, देयर वाज सम स्कॉलरशिप स्कीम फॉर इंडियन डायस्पोरा का. वो तो मुझे नहीं लगता है कोई पढ़ सकता है ऐसा, कोई इतना कि somebody studying की सारी मिनिस्ट्री की वेबसाइट्स वगैरह देख ली है. Because it is a very random चीज, irrelevant actually. तो उसमें ऐसा क्वेश्चन आया था, there was some scheme का नाम दिया था, and the next question was the वेबसाइट का. तो दो क्वेश्चन थे एक सेट के. हाँ दो क्वेश्चन थे एक सेट, मतलब और भी थे होंगे, मुझे याद नहीं आया, बट ऑलमोस्ट 3 से 4 क्वेश्चन तो होते हैं एक सेट में. ठीक है. तो उसमें ऐसे थे, there were 5 names were given, और उधर वो थी वेबसाइट्स के नाम. तो मैंने ऐसे नाम पढ़े, ठीक है, तो नाम का एब्रिवेशन टाइप बना लिया. मतलब लेट्स से कि वो स्कीम थी, स्कीम फॉर इंडियन डायस्पोरा स्टूडेंट SIDS. तो ये हो गया स्कीम का नाम, बाकी कुछ और नाम है 3. तो ये क्योंकि बाकी जो वो थे ऑप्शंस इन द वेबसाइट, इन द वेबसाइट द वेबसाइट्स नेम वर ऐसे एब्रिवेशन में कि कुछ 3 लेटर दे दिए .gov.in SIDC SPCC समथिंग. तो देन आई सॉ अच्छा ये इसका एब्रीवेशन यहाँ पे 2 जगह आ रहा है, बाकी किसी का तो एब्रीवेशन मैच ही नहीं कर रहा. तो देन मुझे लगा कि मतलब इट इज वर्थ टेकिंग अ चांस. एंड मेन चीज क्या होती है, द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो भी स्कीम बनाता है इट्स फॉर कि आम आदमी भी समझ सके. तो द नेम्स आर वेरी सिंपल, बहुत सिंपल सा. तो वो एक बहुत ही सिंपल सा नाम था उसका, स्कॉलरशिप स्कीम ऐसा करके ही था, स्ट्रेट फॉरवर्ड नेम. तो उसको मैंने किया. बट अब क्या था, द नेक्स्ट क्वेश्चन उसमें 2 ऑप्शंस में ऐसा था, एक में शायद इट वॉज दैट SP जो भी था CC India.NIC या कुछ था, एक में था .gov.in. तो उसमें अब क्या था, अब मुझे था कि एटलीस्ट आई विल स्कोर 1.5 मार्क्स, अगर मेरा वो गलत भी हुआ तो. राइट, ये तो चांसेस हैं कि सही हो जाए, सही हो जाए. और अगर उस 2 में से भी सही हो गया तो आई विल बी 4 मार्क्स. 4 मार्क्स इज अ ह्यूज मार्क्स, मतलब ह्यूज अमाउंट ऑफ मार्जिन व्हेन यू आर नॉट नोइंग अबाउट दैट क्वेश्चन. राइट. तो और उसमें भी फिर मैंने, मुझे पता नहीं अभी भी आंसर क्या है उसका, बट जैसे नॉर्मली क्या होता है वेबसाइट वगैरह gov.in होती है. तो फिर वो वहाँ पे वो लॉजिक लगाया कि gov.in. सिमिलरली देयर वाज अ क्वेश्चन रिगार्डिंग, आई डोंट नो वेदर इट वाज इन द सेम पैराग्राफ और नॉट. तो उसमें था कि द स्कीम जो स्कॉलरशिप का है NRI's का था या इसी का ही था, कि इन विच फील्ड इट इज नॉट गिवन. इंजीनियरिंग था, आर्ट्स था, मेडिसिन वगैरह था. इंजीनियरिंग बैकग्राउंड तो है ही, देखा ही हमने, तो थे वहां पे लोग. आर्ट्स का भी मुझे आइडिया था, बट मेडिसिन का मैंने कभी ऐसा सुना नहीं था. एंड मेरा वो भी था कि मेडिसिन में गवर्नमेंट खुद अपनी इतनी कम सीट्स हैं, लोग को दे नहीं पा रहे, क्या आप शायद ना दे, मतलब ये लॉजिक था, गलत भी हो सकता है. राइट. बट देन आई वेंट विद मेडिसिन, आई फेल्ट कि लॉजिकल है. एनीवेज आई हैड एलिमिनेटेड 2 ऑप्शंस, और शायद थर्ड भी शायद, मुझे ध्यान नहीं किया, बट एटलीस्ट 2 हो गए थे, तो दैट वाज अ गुड चॉइस. तो ये सारी चीजें आपको करनी है, आपको डेवलप करना पड़ेगा. और वो एकदम से तो नहीं आएगा, एकदम से नहीं आएगा, यू विल हैव टू गिव मॉक्स. तो वही तो मॉक्स में यही सारी चीजें सीखनी है. ये मॉक्स से ही आती है, क्योंकि मॉक्स में ही एनालाइज कर पाओगे. कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं कि लाइक मैनेजमेंट में इस बार देयर वर 4 क्वेश्चंस ऑन कंट्रोल एंड सिस्टम्स, 3 or 4 क्वेश्चंस. आई हैड नो आइडिया अबाउट इट, बट इफ सिमिलर टाइप ऑफ क्वेश्चंस आर कमिंग, एंड वो भी 4-4 एक एग्जाम में, तो उस क्वेश्चन एंड आंसर पढ़ के तुम्हें आइडिया लग जाता है कि वो किस चीज से रिलेटेड है. राइट. कि ओके कंट्रोल सिस्टम्स, ये 4 क्वेश्चन पूछ लिए, ओके यू गेट अ जनरल आइडिया कि ऐसा हो सकता है. देन यू आर इन अ बेटर पोजीशन टू मेक अ गेस. यू आर बेसिकली ट्राइंग टू अंडरस्टैंड समथिंग न्यू देयर इटसेल्फ. एंड द एडवांटेज इज 4 क्वेश्चन एक ही टॉपिक में से है. 4 क्वेश्चन एक ही टॉपिक में, तो तुम्हारे पास काफी मैटर हो गया. हां मैटर हो गया समझने. एक क्वेश्चन होता तो फिर तो मतलब फिर तो तुक्का होता या कुछ और कहीं से कुछ लिंक मिलता तो, जो बहुत मुश्किल है. व्हेन यू हैव 3-4 क्वेश्चंस फ्रॉम वन टॉपिक, देन यू कैन टेक दैट गेस. तो वो सारी चीज है. तो वो द लर्निंग ऑफ एलिमिनेशन, द आर्ट ऑफ एलिमिनेशन, आई थिंक वो बहुत इंपॉर्टेंट है डेवलप करना. और वो मॉक्स के थ्रू ही है, मॉक्स के थ्रू आ जाती है. एंड एज अ नॉलेज बेस इंक्रीजेस,
तो वो आ जाता है धीरे धीरे, तो एलिमिनेट हो जाएंगे ना, अगर आंसर नहीं भी आया तो एलिमिनेट हो गया ऑप्शन. Right. अच्छा ये तो हो ही नहीं सकता, तो देन यू कैन मेक अ चॉइस एंड यू हैव टू टेक, मतलब इतना कॉम्पिटिशन है तो एक दो मार्क्स बहुत मैटर कर जाते हैं. मतलब आई नेवर थॉट कि मेरी इतनी रैंक आ जाएगी. नोबडी नोज कि कितनी रैंक आएगी. मतलब ऐसा प्लान, मतलब इतने मतलब मार्क्स जो थे मेंस में भी, राइट, नेवर एक्सपेक्टेड कि ऐसा आएगा. मतलब प्लान तो होता है सबका, मतलब मेरा भी था कि यू वांट टू स्कोर द हाईएस्ट ऑफ कोर्स. मतलब ये था कि 80 80 80, दैट वाज माय प्लान. Because उसमें then you eliminate interview, right? And that is मतलब वो ideal aim होता है कि 80-80 हो गया तो you are through, right? But वो back of the mind ये भी पता होता है कि बहुत difficult है, chances हैं कि you won't make it, right? But 70-70-70 it's manageable, 2-10. तो वो जो bridge है, जो difference है, वो इन चीजों से, मतलब मुझे तो लगा कि इन चीजों से ही वो develop हो सकता है, fail हो सकता है. प्योरली बेस ऑन द बेसिस ऑफ नॉलेज तो नहीं होगा वो, फिर चांसेस आर वेरी लेस. मतलब स्पेशली इफ यू हैव लेस टाइम, मतलब बहुत टाइम है, यू आर स्टडिंग एवरीथिंग, अलग से पढ़ रहे हो सारी चीजें, यू आर कंप्लीटिंग ऑल द बुक्स, तो चांसेस हैं कि यू विल स्कोर मोर. जैसे लोग पीपल स्कोर 90, बहुत लोगों ने स्कोर किया. हां, फाइनेंस एंड मैनेजमेंट में स्पेशली लोगों के 90 आए, बट मेरे नहीं आए, मेरे उसमें 70s कुछ ही है, 75 76, बिकॉज मैंने उतना कवर नहीं किया था, इतने डिटेल में नहीं किया था. आई रिलाइड ऑन मॉक्स वो सारी, एंड एंड में व्हाट आई अ मिस्टेक व्हाट आई डिड वाज कि मैं न्यूमेरिकल्स पे ज्यादा फोकस किया इंस्टेड ऑफ रिवाइजिंग ऑन वो. न्यूमेरिकल्स तो आए नहीं कुछ, बिकॉज लास्ट टाइम वो एक था लकुना जहाँ पे सब मार्क्स चले गए थे, कुछ आता नहीं था. मतलब ये थोड़ी सी चीजें हैं जो मतलब आई थिंक ही करना चाहिए लोगों ने. डेवलप करो, एटलीस्ट ट्राई तो करो, राइट, कुछ तो लिंक आएगा, कुछ चीजें होंगी, यू विल स्टार्ट क्लिकिंग, राइट, तो वो कंसिस्टेंटली रोज थोड़ा थोड़ा टाइम देंगे तो हो जाएगा वो. हो जाना चाहिए, मतलब मुझे लगता है हो जाना चाहिए. ओह या, एंड मतलब ये ऐसी चीज है ना कि यू डिडंट नो द आंसर एंड यू आर स्कोरिंग, राइट, तो वो बहुत बड़ा एडवांटेज हो जाता है साइकोलॉजिकली भी, राइट. जो आता था वो तो किया ही, बट नाउ because there are many people who play it very safe. आता है तो आता है, करेंगे, नहीं तो चांस बहुत कम लेते हैं. तो इतना लेके यू आर अबव देम, और एटलीस्ट अगर यू आर नॉट अबव देम, तुम्हारी नॉलेज कम थी उनसे, बट यू आर एट पार विद देम, वो हो जाता है. तो कहीं ना कहीं है, या तो तुम वो बिल्कुल मेहनत कर लो एकदम, ये भी मेहनत है, मतलब इसमें आई एम नॉट सेइंग कि एक ऐसा शॉर्टकट है, ऑफ कोर्स इसमें भी यू आर एनालाइजिंग दोस मॉक्स, यू गिविंग, मतलब टेकिंग दोस क्वेश्चंस, देख रहे हो, कर रहे हो, टाइम दे रहे हो, बट ये कम है ना. दिस इज थोड़ा सा एग्जाम वो क्वेश्चन, दिस इज अ स्मार्ट प्ले. एंड मॉक्स का एक और चीज थी जो रह गई थी कि मॉक्स दे आर इन क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट. तो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में चीजें याद करना याद रहती हैं, वेरी मतलब इट्स इजियर, राइट, चीजें क्लिक हो जाती हैं, फिट हो जाता है. अब पढ़ते गए ओके आई हैव स्टडीड दिस, ये थ्योरी थ्योरी पढ़ ली, तो उसके बाद क्या पता याद आए ना आए, बट क्वेश्चन आंसर फॉर्मेट में वो चीज स्टिक हो जाती है. तो वो तो क्वेश्चंस के थ्रू करते हैं तो रिकॉल पावर ज्यादा होगी, रिमेंबरिंग पावर थोड़ी ज्यादा होगी, राइट. सो द लास्ट क्वेश्चन दैट आई हैव इज एंड आई एम आस्किंग यू बिकॉज़ यू हैव बीन देयर. तो बहुत सारे स्टूडेंट्स मुझे कॉल करके पूछते हैं, बहुत सारे एस्पिरेंट्स, कि सर हमने कभी यूपीएससी के लिए प्रिपेयर नहीं किया, सो वी फील दैट वी आर एट अ डिसएडवांटेज, हम लोग कैसे कम्पीट करेंगे अगेंस्ट पीपल हु बीन स्टडिंग फॉर द लास्ट 2-3 इयर्स. सो यू आर वन ऑफ देम हु हैड प्रिपेयर्ड फॉर यूपीएससी इन द पास्ट, तो क्या कोई एडवांटेज था तो क्या था, और नहीं था तो क्यों नहीं था? सर डेफिनेटली एडवांटेज थोड़ा तो रहता ही है, बिकॉज यू हैव बीन प्रिपेयरिंग, दैट इज देयर एडवांटेज है, बट वो इतना भी नहीं है जितना लोगों को लगता है. मतलब पीपल आर अफ्रेड कि यार यूपीएससी वाले ही निकाल सकते हैं, हमारी तो चांस ही नहीं है. तो दैट इज वेरी रॉन्ग. यूपीएससी ठीक है, उन्होंने पढ़ाया, थोड़ा एडवांटेज होगा. तो व्हेन यू कम टू थिंक ऑफ इट एंड एनालाइज द पेपर्स, कमिंग टू प्रॉब्लम्स, लॉजिकल रीजनिंग, क्वांट, इंग्लिश, वो तो मतलब उसमें क्या एडवांटेज है, दैट इज डिफरेंट. क्योंकि यूपीएससी के लिए जो उनका होता है सीसैट, वो कंपैरेटिवली इजी होता है, इन अ सेंस कि टाइम थोड़ा ज्यादा रहता है इसमें, देयर आर अ लॉट ऑफ क्वेश्चंस एंड टाइम बहुत कम है. तो इसकी प्रिपरेशन अलग ही होती है, वो यूपीएससी वाले को भी करनी पड़ेगी. एंड ऐसा नहीं है कि यूपीएससी वाले का ये एप्टीट्यूड अच्छा ही हो, राइट, दैट इज देयर. कमिंग टू जीके, जहां पे लोगों को लगता है
कि जब मैं भी जाता था एग्जाम देना, अरे तुझे बहुत आसान लगा होगा, मैंने बोला नहीं, बिकॉज इट इज कम्प्लीटली डिफरेंट. उसमें इट इज मोर ऑफ एनालिटिकल, थोड़ी चीजें हैं, चीजें पूछ रहे हैं कि क्या होगा. इसमें डायरेक्ट फैक्ट्स फिगर्स, स्कीम सो एंड सो, हाउ मच अमाउंट ऑफ मनी, इस कंट्री के साथ क्या डील हुई है, ये कभी ऐसे पढ़ते ही नहीं यूपीएससी में. पर्सन इन न्यूज़ वगैरह पूछ लेंगे. जो थोड़ा बहुत एडवांटेज ये होगा कि इकोनॉमिक्स थोड़ी पढ़ी हुई है यूपीएससी वालों ने, तो बेसिक क्वेश्चन जो आएंगे उसमें रिलेटेड टू इकोनॉमी वो कर लेंगे. बट वो एनीवेज जो बाकी जो प्रिपेयर कर रहा है तो वो भी तो उतना कवर कर ही लेगा. उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि यूपीएससी लेवल है कि विच अ नॉर्मल पर्सन कांट डू. एक ये हो गया. नाउ कमिंग टू मेंस, मेंस में एफएनएम का पेपर, वो तो मतलब जब तक दैट यूपीएससी एस्पिरेंट इज नॉट अ मैनेजमेंट ऑप्शनल स्टूडेंट तब तक तो कोई फायदा भी नहीं है. पर अगर वो मैनेजमेंट ऑप्शनल है तो फिर तो आपको क्या ही फर्क पड़ना चाहिए कि यूपीएससी है कि नहीं वो, बिकॉज दैट इज कम्प्लीटली डिफरेंट. फाइनेंस एंड मैनेजमेंट पढ़ना ही है तो ठीक है, तो वहां पे गया वो यूपीएससी का पूरा ही खत्म हो गया. राइट. इंग्लिश तो नॉर्मल, ऐसा तो है नहीं यूपीएससी, यूपीएससी वालों को लोग बोलते हैं कि ऐसे लिखने की आदत होती है. ऐसे तो 700-800 वर्ड्स के लिखते हैं, यहाँ तो 300 वर्ड्स है. इसमें तो यू डोंट नीड दैट अमाउंट ऑफ नॉलेज टू राइट इट. बेसिक चीज पता होनी चाहिए एंड 300 वर्ड्स में खत्म करना है. प्रेसी एंड आरसी तो उसमें भी देयर इज नो रिलेशन टू यूपीएससी. कमिंग टू ईएसआई जहाँ पे है कि बहुत ज्यादा लिंक है. नाउ मोस्ट ऑफ द पेपर नहीं, अराउंड 20-30% इज करंट अफेयर्स. करंट अफेयर्स के वो जो क्वेश्चन आने हैं वो तो तुम भी पढ़ रहे हो, यूपीएससी वाला भी पढ़ रहा है सर. तो उसमें ऐसे जिसको कोई एडवांटेज नहीं है. फिर वो स्कीम्स वाले क्वेश्चंस होते हैं. वहां पे एक जो एडवांटेज है दैट इज कि मे बी दैट गाय हैज रेड इट मे बी द प्रीवियस ईयर या एन नंबर ऑफ टाइम्स मोर. बट उसमें क्या एडवांटेज है कि उसने बस उस चीज को ज्यादा पढ़ा है ना. वो तो आप भी कर सकते हो. एंड एनीवेज जो भी स्कीम्स और वो सारी चीजें हैं, वो विजन का पढ़ लो मटेरियल, PT65 वगैरह होता है, या करंट अफेयर्स, तो काफी चीजें वो कवर हो जाती हैं. यू डोंट नीड टू मतलब बी अफ्रेड कि भाई यूपीएससी वाले हैं तो उनके तो आएंगे. तुम लोग ला सकते हो, यू कैन स्कोर वो चीजें करके उतने टाइम में, उतने ही टाइम में हो सकता है वो. बिकॉज जो थोड़े बहुत एडवांटेजेस हैं दोज आर बेस्ड कम्प्लीटली ऑन नॉलेज, जो कि 1 महीने 15 दिन में आप गैदर कर सकते हो. और मेन चीज जो लोगों को मतलब वो करना चाहिए कि यूपीएससी वाले, मतलब नो डाउट कि यूपीएससी, जैसे अभी भी हम लोग जितने हुए हैं आई थिंक 50-60% आर यूपीएससी एस्पिरेंट्स. तो वो देखना है कि वाई आर दे क्लियरिंग, इज इट जस्ट बिकॉज ऑफ द नॉलेज. मेरा कहना है कि यूपीएससी वाला बंदा जो यूपीएससी दे रहा है तो वो एग्जाम दे रहा है, तो मतलब उसमें खुद एक सेल्फ कॉन्फिडेंस, एक सेल्फ बिलीफ है कि आई कैन क्रैक द टफेस्ट एग्जाम इन द कंट्री. राइट. वो एक बहुत बड़ा डिफरेंस है. Right. जब वो उधर दे रहा है वो एग्जाम, वो पढ़ रहा है उसके साथ, तो वो चीज ये इसकी प्रिपरेशन में भी लाएगा. सेकंड इज यूपीएससी कर रहे हो तो आपको मेहनत करने की आदत लग गई. राइट. तो वो अगेन दैट इज अ फंडामेंटल थिंग, यू आर नॉट अफ्रेड ऑफ स्टडीइंग डे इन एंड डे आउट. तो ये तो चीज है, तो दिस तो यू कैन आल्सो हैव दैट माइंडसेट. राइट. एंड दैट इज द मेन थिंग ना, कि वो डर रहे हैं. वो ये बंदा ऐसा नहीं है कि नॉलेज है, बट वो इतनी ज्यादा यूज नहीं हो रही है इस एग्जाम में आरबीआई की. उसके पास है, ही कैन लिंक इन वेरियस डायरेक्शंस. एक पॉइंट दे दो तो वो अलग अलग जगह से ले आएगा लिंक करके, बट इस एग्जाम में कहीं यूज ही नहीं है. कहीं आंसर लिखना नहीं है. कुछ ऐसा है नहीं. थोड़ा थोड़ा सा है तो वो अ नॉर्मल पर्सन कैन इजिली कवर अप. राइट. बस वही चीज है, तो कॉन्सेंट्रेट करो ना कि उसमें वो बिलीफ है एंड मेहनत है, तो वो तुम कर लोगे. तो अगर सेम एटीट्यूड से चलोगे, यू आर ऑल्सो यूपीएससी एस्पिरेंट हु इज राइटिंग द एग्जाम. यू कैन टेक इट लाइक दिस, राइट? यू कैन टेक इट लाइक दैट. हां, कि मैंने भी यूपीएससी की प्रिपरेशन कर ली है, बिकॉज़ आई हैव. ऐसे उनको अलग से मत चढ़ा दो कि अरे वही लोग कहते हैं. राइट. मतलब चढ़ाते नहीं हो, बेसिकली यू फील कि मैं ही नहीं केपेबल हूं उनसे कम्पीट करने का. राइट. वो नहीं होना चाहिए. तो ये चीजें एनालाइज थोड़ी सी कर लो, उसके बाद वो क्लैरिटी, व्हेन यू गेट दैट क्लैरिटी ना, फिर अच्छा हां ओके हां अरे अच्छा ये चीज है तो फिर तो मैं कर सकता हूँ. एंड जब वो फीलिंग आ गई जब मैं कर सकता हूँ तो फिर आप दोगे फिर एफर्ट्स, एंड देन इट बिकम्स वेरी इजी. यू आर राइट. सो टाइम फॉर रैपिड फायर. माय फर्स्ट क्वेश्चन इज, बिकॉज यू प्ले फुटबॉल, सो फुटबॉल मेसी और रोनाल्डो? मेसी. एनी केस, ओके. वन बुक और पर्सन हु हैज इंस्पायर्ड यू? इट्स नॉट अबाउट द बाइक, माय जर्नी बैक टू लाइफ बाय लांस आर्मस्ट्रांग. ओके. नाइस. वन वर्ड फॉर इंडियन आर्मी? Indian Army, fearless. Fearless, nice. How would you like to relax, sleep or basketball? Basketball. Any day. Sports. Okay, time for last message for the students who are
watching you today? Last message. Have that clarity. Sirf padhte mat raho. Before starting, what you need to do is strategize. Dekh lo what is important, what is not. Make a plan and then study. Aise padhte padhte mein matlab it's not going to work. Matlab bahut mehnat lag jayegi otherwise. And don't underestimate mocks. Mocks are very important and it's analysis. Okay, that's a great message. Thanks a lot, Abhishek, for coming today. Thank you, sir. I have a small gift for you. These are the books that I've read. As always, I give to the students who have the books that I have read personally and I've liked. I hope you also will like it. Thank you so much, sir. Thanks a lot. So that was the session for today with Abhishek, who's got rank 11 in this year's RBI examination. I hope you liked the session. बहुत सारे questions personal थे, बहुत सारे questions exam के बारे में थे, and I'm sure you would have got some motivation out of his story to go out there and prepare for whatever examination, whatever goals you have in life, you're preparing for them with a very fearless mind, as we say. All the very best, take care.